हेलो अस्सलाम वालेकुम जी फ्रेंड, मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जी भाई, ये किसी मैकेनिक भाई ने इसका इंजन बनवाया है, लेकिन उससे एक मामूली सा फॉल्ट रह गया, जिसकी वजह से मोबिल इसका रेडिएटर में जा रहा था। तो ये देखें, ये उससे ये मसला रह गया है कि इसको जो गैसकट डाला है ना, वो बहुत ही ज़्यादा बारीक और पतला है। ये देखें, ये इसका गैसकट है, जिसकी वजह से ये मोबिल जा रहा है रेडिएटर में। ये बहुत ज़्यादा पतला, बहुत ज़्यादा बारीक है। ये अभी हम इसको ये देखें, अभी इसका ओरिजिनल जो आता है ना, ये इसका मोटा गैसकट आता है। ये देखें, ये इसका इतना मोटा गैसकट है। ये किसी भाई ने इसको ये गैसकट रखा है। इसका इंजन अभी अभी ताज़ा बनाया है। ये देखें, ये इसका पानी मोबिल जो है ये रेडिएटर में जा रहा है। स्वाबी ऑटो वर्कशॉप, ठाकरा मनसेरा। ये इसका हेड भी हमने खैरात वाले को दिए, अभी इसका फेस बराबर कर रहे हैं। तो इसको साफ़ सुथरा करके इसका भी फेस करेंगे। इंशाल्लाह ये गाड़ी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।